दोस्तों, आप सभी का बहुत ज्यादा कमेंट आ रहा था जो छोटे बच्चों के कफ के लिए कोई रेमेडी बताइए, चेस्ट इन्फेक्शन है उसके लिए बताइए, बहुत ज्यादा बलगम हो जाता है सर्दियों में। तो आज कमाल की रेमेडी लेकर के आइए। 1 कप पानी लीजिए, उसमें आप 8 से 10 तुलसी के पत्ते, हाफ टेबल स्पून अजवाइन, 2 लौंग, 2 पिंच जो है आपको हल्दी पाउडर ले लेना है और 1 पिंच जो है सेंधा नमक ले लीजिए और उसको अच्छे तरीके से जो उबाल करके आधा कर लीजिए पानी को। उसके बाद ठंडा करके आप स्टोर करके रख सकते हो। इसको जब भी बच्चों को देना हो गुनगुना करके दीजिए उसको, और उंगली के मदद से दीजिए ताकि आपको गर्म का पता चला कितना गर्म है। और ये 3 महीने के बच्चों के लिए जो है हाफ टेबल स्पून से भी कम है, और वो जो है 3 साल तक के बच्चों को आप दे सकते हो। दोस्तों, कौन सी वीडियो देख रहे हैं प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा। अभी तक फॉलो